राम राम भाइयों, मैं भारतीय रेल में लोको पायलट हूँ और मेरे हाथ में जो डिवाइस है इसको VHF सेट बोलते हैं। जब भी लोको पायलट साइन ऑन करता है तो लॉबी से उसको यह डिवाइस दी जाती है। VHF सेट के जरिए लोको पायलट अपनी गाड़ी के गार्ड महोदय से बात कर सकता है, अपने पास से गुजर रही गाड़ी के लोको पायलट से बात कर सकता है, किसी भी स्टेशन के स्टेशन मास्टर से बात कर सकता है। VHF सेट से बात करने की जो रेंज है वह लगभग 8 से 10 किलोमीटर के बीच में होती है।